फैक्ट नंबर 1, दोस्तों क्या आपको पता है कि हर साल 4 लोग अपनी पैंट बदलते समय अपनी जान गंवा देते हैं। फैक्ट नंबर 2, हमारे कंप्यूटर कीबोर्ड में ना टॉयलेट सीट से भी 60 गुना ज्यादा जर्म्स होते हैं। फैक्ट नंबर 3, सीखते समय ना किसी भी व्यक्ति की दोनों आंखें खुली रहना असंभव है, फिर चाहे वह छोटा सा बच्चा ही क्यों ना हो। अच्छा, एक सर्वे के मुताबिक एक साल में सार की वजह से जितने भी लोग मरते हैं ना, उससे भी ज्यादा लोग ना बैल और सांड की वजह से मरते हैं। भैया शुद्ध हिंदी में बोले तो वो सांड से भी ज्यादा खतरनाक है हमारे लिए। और भैया कोई तो ना ब्रूस ली की मूवी देखने के बाद भैया